मुलाकात में चेहरे की रंगत बदल रही तेरी स्वागत में खाली सलाम दुआ मुलाकात में चेहरे की रंगत बदल रहे हैं तेरी स्वागत में। आई एम ए सोशल वर्कर, आई एम ए डायरेक्टर ऑफ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। ओके या ये ऐसा सिर्फ मैं नहीं हूँ, बहुत सारे हैं, बट मैं जैसे हूँ मैं ऐसे ही बता रहा हूँ। हाँ, कौन क्या कह रहा है उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये सबको मैंने एक बार खाना दे चुका हूँ, फिर भी थोड़ा और देता हूँ क्योंकि यहाँ तक मुझे छोड़ने आया। अब मेरा यहाँ और एक बच्चा था जो आप लोगों ने देखे, इस पेट में किसी ने काट दिया था, बट उस बच्चा मुझे बहुत दिन से नहीं मिल रहा है। उसका नाम रखा मैंने सोपू। सोपू बहुत दिन से मिसिंग है। सोपू का सोपू यहाँ रहता था मेरा सोपू। हाँ लो मामा, थोड़ा सा थोड़ा सा एक एक करके। ओ नोटंके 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 नोटंके। उस बच्चा कमज़ोर है, उसको खाना नहीं खाने देता है। तुम तो नोटंकी है। चल मामा तू खा। नहीं तू इधर खा, तू इधर खा। ले बेटा ले, तू ऐसे खा ले। सबको खिलाना पड़ते है अलग अलग करके, कहाँ से कौन कहाँ जाए। और जो सोपू जो बच्चा था, सोपू यहाँ इस पुल के ऊपर था। हाँ सोपू सोपू को मैं ढूंढ रहा हूँ बहुत दिन से, बट मेरा सोपू मिल नहीं रहा है। यहाँ से उस बच्चा को मैंने बहुत दिन से, उस बच्चा को ट्रीटमेंट किया इस पुल के ऊपर से। ये जो पुल देख पा रहे हो इस पुल के ऊपर से। बाकी ये तो है, ये सारे हैं। बारिश हो रहा है, टिप टिप बरसा पानी। बारिश हो रहा है बहुत बढ़िया। ए हेलो बम्बे बो। एक है, सब शेर हैं, ये सब शेर है, कोई दिक्कत नहीं है। जंगल में मैं ही हूँ। आज सिर्फ मुझे 2 सिक्योरिटी मिला कि बाकी सिक्योरिटी नहीं मिला। बाकी सिक्योरिटी छुट्टी में होंगे क्योंकि बारिश होता है तो थोड़ा छुट्टी में चले जाते हैं लोग। ओ सोपू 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 कहाँ गई मेरा सोपू? सोपू तू है ना? बारिश हो रहा है, फ़ोन ख़राब होना चाहिए क्योंकि फ़ोन ख़राब हो तो ऑनलाइन बंद। हाँ और नहीं करूँगा, मन भर गया। हाँ सोचा कुछ देखेगा लोग तो कुछ समझ जाएंगे, लेकिन नहीं, मन भर गया। क्या बाबा? हाँ नहीं, आप लोगों से मन नहीं भरा, भरेंगे भी नहीं हम। अब पापा सब ठीक है। ओके बाय बाय।